तो दोस्तों सर्दियों में सबसे ज़्यादा प्यारी लगती है मसालेदार चाय। आज बनाते हैं घर पर मसाला। 2 बड़े चम्मच हम इसमें डालेंगे हरी इलायची, साथ ही 1 बड़ा चम्मच हम इसमें डालेंगे साबुत काली मिर्च, 1 बड़ा चम्मच हम इसमें लौंग डालेंगे, 2 बड़े चम्मच हम इसमें हरी सौंफ डालेंगे, सूखी रोज़ की कलियाँ मैंने ले ली हैं वो डाल दी हैं, दालचीनी डालेंगे 2 बड़े चम्मच। उसके बाद ही हमने यहाँ पर डाली है बड़ी इलायची। इन सभी चीज़ों को गैस पर रखेंगे और लो फ्लेम पर 3 से 4 मिनट तक पकाएंगे। फिर हम इसमें डालेंगे सौंठ जो कि 3 बड़े चम्मच होगा, तुलसी के बीज और तुलसी के कुछ पत्ते गैस का फ्लेम बंद करने के बाद ऐड करना। फिर अच्छी तरह से ठंडा करने के बाद मिक्सर जार में डालेंगे और इसका बढ़िया सा पाउडर बनाकर रेडी कर लेंगे। दोस्तों इस पाउडर को आप किसी भी एयरटाइट कंटेनर में भरकर रखिए, गीला बिल्कुल ना हो, डब्बा अच्छे से साफ हो और इस आप चाय के मसाले को पूरी सर्दी इंजॉय कर सकते हैं। अब जैसी भी आप चाय बनाते हो वैसी बना लें, लास्ट में थोड़ा सा मसाला डालकर 1-2 उबाल लें और फिर आपकी मसाले चाय बनकर तैयार है।